ਕੁਝ ਮਹੀਨਿਆਂ ਪਿੱਛੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਦਿੱਲੀ ਆ ਗਈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਸਦੇ ਪਤੀ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਦਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਦੁਕਾਨ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਨੇ ਰੇਡੀਓ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਲੈ ਲਿਆ। ਪਿਛਲੇ 13 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਹੀ ਹੈ। ਉਸ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਗੀਤਾਂ, ਟੱਪੇ, ਫੀਚਰ, ਕਵਿਤਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਦਲਾ ਬਣਾਇਆ। ਉਸ ਢੇਰ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਹਨ, ਕਵਿਤਾਵਾਂ, ਕਹਾਣੀਆਂ, ਨਾਵਲ। ਫਸਾਦਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਉਸਦਾ ਘਰ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ। ਉਸ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ, ਖਰੜੇ, ਮਸੌਦੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਬਹੁਮੁੱਲੀਆਂ ਵਸਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ। ਪਰ ਉਸ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਦਰਦ ਲੈ ਆਉਂਦਾ। ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਠੇਕੇਦਾਰਾਂ, ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਆ ਕੇ ਮਕਾਨ ਅਤੇ ਪਲਾਟ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਅਲਾਟ ਕਰਾਏ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਨੇ ਸਿਰਫ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਦਰਦ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਅਲਾਟ ਕਰਾਇਆ। ਕਣਕਾਂ ਦਾ ਗੀਤ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਲਚਰ ਸਕੁਆਇਡ ਨੂੰ ਸਟੇਜ ਉੱਤੇ ਖੇਡਦਿਆਂ ਤੱਕਿਆ ਹੈ। ਆਖਾਂ ਵਾਰੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਦ ਬੰਨੇ ਟੱਪ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਪੁੱਜਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਚੈਕੋਸਲੋਵਾਕੀਆ, ਰੂਸ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਪੁੱਜਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੀਤ ਬਗੈਰ ਪਾਸਪੋਰਟ, ਬਗੈਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਸਾਵਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸੀ। ਬੱਦਲਾਂ ਦੇ ਸੁਰਮਈ ਲੜ ਨੀਵੇਂ ਨੀਵੇਂ ਲਮਕ ਰਹੇ ਸਨ, ਜਿਵੇਂ ਬੁੱਢੇ ਆਕਾਸ਼ ਦੀ ਖੁੱਥੀ ਪੱਗ ਢਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ। ਵਰਖਾ ਹੁਣ ਹੋਈ ਕਿ ਹੁਣ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠਾ ਸਾਂ। ਉਸ ਆਖਿਆ, ਕਾਲੀਦਾਸ ਨੇ ਠੀਕ ਹੀ ਬੱਦਲਾਂ ਨੂੰ ਦੂਤ ਬਣਾ ਕੇ ਘੱਲਿਆ ਸੀ। ਪਿਆਰ ਦਾ ਸੁਨੇੜਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਡਾਕੀਏ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ। ਪਹਿਲੇ ਵੇਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਬੂਤਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਦਲ। ਬੱਦਲ ਹੁਣ ਵੀ ਸੁਨੇਹੇ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਜੇ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਸਕੇ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸੁਨੇਹਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਦਲਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਚੋਰ ਦੀ ਮਾਂ ਵਾਂਗ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀਨਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਸਾਰਾ ਭੇਤ ਲੁਕੋ ਕੇ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇੱਕਦਮ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਕਿਸ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ। ਝੂਠ। ਉਹ ਕੁਝ ਦੇਰ ਚੁੱਪ ਰਹੀ, ਫਿਰ ਫਰਸ਼ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਦਾ ਅੰਗੂਠਾ ਖੁਰਚਦੀ ਰਹੀ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਪਿੱਛੋਂ ਉਸ ਸਿਰ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਫਿਰ ਇੱਕਦਮ ਗੰਭੀਰ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਚਮਕਦਾਰ ਅੱਖਾਂ ਡੂੰਘੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਉਬਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਦਾ, ਇਹ ਅਡੋਲ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤ, ਚੁੱਪ ਚਾਪ, ਪਹਾੜਾਂ ਨਾਲ ਲੁਕੀ ਹੋਈ ਕਿਸੇ ਡੂੰਘੀ ਝੀਲ ਵਾਂਗ। ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਡੂਮਣੀ ਦੀ ਹਾਡੀ ਵਾਂਗ ਉਬਲ ਉਬਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਅਜਿਹੇ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ। ਮਰਦ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਫੜਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹੈ, ਤੀਵੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲੁਕਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਮਰਦ ਇਸ ਨੂੰ ਚੁਰਾਹੇ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾ ਵਿਖਾ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੀਵੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕਲ ਵਿੱਚ ਸਾਂਭ ਕੇ ਗੰਢ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਰਾਤ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਤੱਕਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਖੇਡਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੱਪ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਮਣੀ ਨਾਲ ਖੇਡਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਮਸਤ, ਜੇ ਕੋਈ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਝੱਟ ਇਸ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਨੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਗੋਰਕੀ ਦੀ ਉਸ ਕੁੜੀ ਵਾਂਗ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਲੌਕਿਕ ਅਦਭੁਤ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ ਅਤੇ ਜੋ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸਿਓਂ ਆਪੇ ਹੀ ਖਤ ਲਿਖਦੀ ਸੀ, ਆਪੇ ਹੀ ਪੋਸਟ ਕਰਕੇ ਆਪੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੀ ਅਤੇ ਆਪੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਦਾ ਇਹ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਾ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਗੋਰਕੀ ਦੀ ਉਸ ਪਿਆਰ ਭੁੱਖੀ ਕੁੜੀ ਵਾਂਗ ਅਜ਼ਲਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖ ਸੀ, ਨਾਲੇ ਰਮਾਸੇ ਵਿੱਚ ਭਰੇ ਹੋਏ ਸਰੋਵਰ ਦੀ ਮਸਤੀ ਅਤੇ ਭਰਪੂਰਤਾ। ਇਸ ਪਿਆਰ ਜਜ਼ਬੇ ਦਾ ਇਸ਼ਟ ਦੇਵ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਖਿਆਲੀ ਦੇਵਤਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਦ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਮਿਲਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੱਜਣ ਵੀ ਬੈਠੇ ਸਨ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਕਵੀ ਦਰਬਾਰ ਅਜਿਹਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੋ ਸਹੀ ਅਰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਵੇ, ਹੱਦਾਂ ਬੰਨਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਬੰਦਿਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਦੋਹਾਂ ਪਾਸਿਆਂ ਦੇ ਕਵੀ ਇੱਕੋ ਥੜੇ 'ਤੇ ਬੋਲਣ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਲਾਹੌਰ ਡਿੱਠੇ ਮੁੱਦਤਾਂ ਹੀ ਬੀਤ ਗਈਆਂ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਤੂੰ ਲਾਹੌਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ?
कोई हीला वसीला होवे ताए जाइए, कोई मशवरा होवे ता जरूर जावा। मैनू भुख लगी सी, मैं पुछया तू रोटी खा ली? खा ता लई है, पर तुहाडे लई तैयार कर दिंदी हां। उसने परौंठे ला दिते, चाह बना दिती। असी चार बजे तक गल्लां करदे रहे, फिर उस रेडियो स्टेशन जाना सी। इकट्ठे ही बस विच बैठ के असी नवी दिल्ली आ गए। जुदा होण लगे वो बोली, तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद। कादा? आउण दा मेहरबानी। मेहरबानी? पंज छे दिनां पिछों वो कनाट प्लेस विच सिख पब्लिशिंग हाउस उत्ते मिल गई। असां दोवां कुछ किताबां लईआं ते बाहर निकल आए। भावें गुलमोर दे दरख्तां उत्ते चंगियाड़े रंगे फुल मग रहे सन, पर हवा विच शाम दा थक्या होया साह सी। असी दोवें तुरदे गए। मैं पुछया, कॉफी दा प्याला पीवेंगी? कॉफी? अच्छा, जे पिला दिओ। तुसी की पियोंगे? थोड़िया जिहा गल्लां पिछों मैं महसूस किया कि वह मैनू तुसी तसी आख रही सी। मैं उसनू तू तू सद रहा सी। की गल है अमृता, की तू इस तू शब्द नू बुरा मनदी है? उस आख्या, शायद मैं किसी दिन एक गल तुहानू आखदी, चंगा होया तुसी आप ही तोर दिती। उस दिन तुसी मैनू लोगों के सामने तू आख के बहुत वार बुलाया। इस नाल साडे लोकां दे मन विच अजीब भरम जिहे पै जांदे ने। तुसी तां सहज सुभा ही तू आख रहे हो, कुछ लोग इस नूं पता नहीं की समझन। मैं हैरानी नाल उस वल तकन लगा। हाँ, किसे नूं क्यों मौका देवां कि उह मेरे बारे गल्लां बनाउण? उस दृढ़ता नाल आख्या, अगे ही लोग मेरे बारे तरह तरह दीआं गल्लां करदे ने, बहुत बुरा लगदा है। मैं आख्या, तेनू तुसा कहना बहुत उपरा जिहा लगता है। मैं केड़ा कोई पब्लिशर हाँ जो तुसी तुसी आख के बुलावा। मेरा नाता एक साथी लेखक दा ते सांझ बहुत डूंगी ते विशाल हुंदी है। मैं इस दोस्ती विच तुसी दियां उपरियां कंधा नहीं उसारना चाहुंदा। जे मैं तेनू तुसी आखा तां इंज जापेगा जिवें मैं झूठ बोल रहा हुंदा हाँ। लेखकां दे नाते दी अपनी ही पद्धर है, अपनी ही बरादरी जो अलौकिक है ते आत्मक है। मैं इसनू तुसी शब्द नाल पिटना नहीं चाहुंदा। मैं मुल्कराज आनंद, कृष्ण चंद्र, मंटो, प्रोफेसर मोहन सिंह ते बलराज सानी नू तू करके ही सादा रहा हाँ। जे आखे तो अगे तो तेनू तुसी आखा। वह कहन लगी, तुसी आखो तो चंगा होवेगा, कम अज कम जिथे लोग होण उत्थे जरूर। मैं गल मन ली। राह विच एक होर सज्जन मिल गए। मैं अमृता नू तुसी कह के बुलाउंदा रहा। तुसी तुसी आखदे मेरे दिमाग उत्ते बोझ जिहा पैंदा सी। जदों लेखक चला गया ते मैं आख्या, हुण तां मैं तू आख सकदा हाँ। हाँ, उस उत्तर दिता। ते उस दिन कॉफी पींदे मैं उस नू कोई 70 वारी तू आख के उस तुसी दी कसर कढ़ी। मेरी 15 सालां दी चंगी मित्रता विच एक बार अमृता बहुत नाराज हुई उस उत्ते एक लिखे लेख बारे। ये लेख साहित्य समाचार दे विशेष अमृता प्रीतम अंक विच छपिया सी। जीवन सिंह जौली ने 6 अंक अमृता प्रीतम उत्ते छापे सन। ये इस गल दी गवाही है कि अमृता एक महबूब शायरा है। ये अंक जिन्हां विच ढेर सारे घटिया मजमून छपे सन उस दे वधिया नां सदका विक गए। इन्हां विच कई लेखकां ने तां भैण जी दी बेहद तारीफ कीती ते साहित्यक रिश्ते नालों अपनियां साख सकीरियां जोड़न दा वधेरे उपराला कीता। मेरे लेख उत्ते इन्हां कुछ सज्जनां ने इतनी रौली पाई कि अच्छा खासा फसाद खड़ा कर दिता। पंजाबी विच निरोल साहित्यक लेख जां कलमी चित्रां दा हाले रिवाज नहीं पिया। वोट लैण वांग असीं वोटर दी सियासी दयानतदारी नूं नहीं प्रेरदे, सगों साख सकीरियां दा हवाला दे के उस तो वोट लेंदे हाँ। शेरे लेख ने अमृता ते मेरे विचकार कोचर फिजा विच धूड़ खिलार दित्ती। फिर ये गर्द आपे ही बैठ गई ते असी एक दूजे दा चेहरा मुड़ उसे खुशी ते निग्गे सुंदर भाव नाल तकन लगे। दिल्ली रहिंदे होए असी घट ही मिलदे सां, कदे दूजे तीजे महीने, कदे पूरे साल पिछों, पर जदों मिलदे ये बड़ी भरमी मुलाकात हुंदी सी।
एक मुलाकात विच ही असी साहित, मौसम, पैरिस, कॉन्फ्रेंस, नवीं टिकटां, नवीं कहानियां, नवीं कवितावां, नवीं सैंडलां ते असमान दे तारियां तो लैके हरनाम सिंह शांतीक दियां गल्लां कर मारदे। एक दिन उस मैनू अपनी सजरी कविता सुनाई। जिंद झरखड़ा किथे डाइए, रात कुड़ी अज कत्तन आई, ओ सुफने जो कल असां पच्छी विच रखे, अंबर रुख नरेल दा चिट्टा चन गरी दा टोटा, किसने खोपा तोड़िया अज पानी चखे। कविता सुन के मैं पुछया, तैनू नारियल दा कित्थों ख्याल आया? नारियल दा ख्याल? वो सोचन लगी, भला तू की सोच रही सी जदों ये गीत लिखिया? मैं उस वेले बंबई बारे सोच रही सां। बंबई याद आ रहा सी, मैनू बंबई क्यों चंगा लगता है? क्यों? उत्थे मेरे दोस्त हैं, शायद मैं बंबई विच समुंदर दे रेतले कंडे उत्ते लगे नारियल दे दरख्त तके सन, ते उन्हां विचों झाकदी चन्न दी फाड़ी। इस किस्म दे झौले मेरे मन उत्ते उलीके गए सन, उन्हां दा ख्याल आ रहा सी। मैं आख्या, ठीक, पर मैनू इस गीत विच एक मर्द ते तीवी दे भरवें डुलदे प्यार दी छलक दिसदी है। अंबर मर्द दा चिन्ह है ते धरती तीवी दा। तू अंबर नू वंगारिया है ते इसनू नरेल दा रुख आख्या है। नरेल दा उच्चा रुख मर्द दा चिन्ह है। तू चन्न ते चिट्टी गरी दा जिक्र कीता है जो तीवी दा रूप है। हर त्योहार उत्ते शुभ काम करन लगे नारियल तोड़दे हाँ ते इसदे खोपे ते पानी नू चखदे हाँ। नारियल दा टुटना मर्द ते तीवी दे पहले संग ते विलास मते अनुभव दा चिन्ह है। तेरा गीत इस्त्री पुरश दे डूंगे मानसक आत्मक ते शरीरक आनंद दा वर्णन करदा है। ओ सोचन लग पई। उसने सब कुछ नहीं सी सोचा, उसने सिर्फ जज्बा महसूस कीता सी। उस दे सचेत मन विच भावें सिर्फ बंबई दे समुंदर दा कंडा, नारियल दा रुख ते चन्न सी, पर उसदे अचेत मन विच एक भरपूर इस्त्री ते मर्द दे उछलदे होए वेग सन। असी दोवें चुप हो गए। अगली कविता पढ़, मैं आख्या, इसदा अर्थ भी इस तरह ही करेंगा? पता नहीं, सुनागा तां जो मेरे मन विच आया आख देंगा। उसने दूजी कविता पढ़ी। यह किसी प्यारे दी चिट्ठी दे जवाब विच लिखी सी। उसदे बहुते गीत दिल दा राज हन, कदे हौका, कदे हासा, कदे रंज दियां चीसां ते कदे खुशी दियां किरणां। कदे ओ शिकायत करदी है, कदे ओ माण करदी है, कदे ओ याद करदी है, कदे ओ सुपने लैंदी है। ये सब गीत आप बीती हन। इस करके इन्हां विच दर्द भी है ते असर भी। मैं कुछ देर रुक के पुछया, अमृता तेनू प्यार ने बहुत दुख दिता है? बहुत बहुत। हाँ, दुख भी ते सुख भी। प्यार दा बिरहा दुख है, पर इस दियां जड़ां विच सुख है। इसे तरह सुख दी कुख विचों दुख जन्म लैंदा है। मैं दोहां नू एकमिक कर जानी हाँ। इंज लगदा है जिवें चुन्नी दे दो सिरे होण, एक दुख ते एक सुख। मैं चुन्नी सिर ते लै ली ते इस दियां दोवें कन्नियां अपने दंदां हेठ दबा लईआं ने। उन्नी दिनी मैं उस दी एक होर कविता उस दी डायरी विचों पढ़ी। एक बंद मेरे दिमाग विच अटकिया रहा है। यह गीत उस किस दोस्त नाल इंडिया गेट सैर करदी ने आख्या सी ते डायरी विच नोट कर लिया सी। उस दे पहले गीतां विच त्रेल धोते फुल्लां, बदलां दे पल्लियां ते सांझ दियां लालियां दा वर्णन सी। जज्बियां दी झग दा बयान सी, अग दा नहीं। उस वेले ओह बहबल सी ते किसी अणजाणे प्यार दे अणजाणे ते अणमाणे रस दा जिक्र कर रही सी। लम्मियां वाटां विच उस हारी हुट्टी इस्त्री दा जिक्र कीता। मास दी गुड्डी ते घरेलू जिंदगी दे चक्रव्यूह नूं चित्रिया। प्यार ते जिस्म दे रिश्ते बारे दस्या, पर एक परदे दी ओट विच। उस नूं हौली हौली टौंग, झूठी ओठ ते समाजी पैगंबरां तो चिड़ होण लगी। समाज की है? बहुत सारे लोकां दा बनाया होया कानून
जिस नूं उह आप नहीं मनदे पर अन्नेवाह दूजिआं ते लागू करना अपना धर्म समझदे हन। सब तो वड्डी वस्तु इंसानियत है, प्यार है, सच्चाई है। उसने अपने दिल दीआं डुगानां विच झात मारी, मलम्मे वर्गी झूठी संग सथ लथ गई। एक दम आकाश उच्चा उच्चा जापन लगा, धरती चौड़ी चौड़ी ते रुखां पाणियां ते सूरज ते तारियां दा नवां रूप दिसन लगा। इस पिछों बंबई चली गई ते कई महीने मैनू ना मिली। जद दुबारा मिली तां बहुत गवाची होई ते उदास सी, जिवें कोई चीज़ किते भुल आई होवे। कुछ दिन पिछों मैनू वो मिली, मैं आख्या आकाश कितना खुला है। होवेगा, उस उत्तर दिता, धुप कितनी निघी है। होवेगी, घा कितना सावा है। होवेगा। कुछ दिन होए मैं उसनू मिलन गया। जद मैं पुज्जा तो बिस्तरे विच पई सी, वाल खुले, चेहरे उत्ते उदास हासी, अखां दे गिरद रसौंती छले, फिक्की फिक्की छां ने सारे चेहरे नू कज्जिया होया सी। बहुत तकलीफ है बलवंत, उस आख्या, गर्दन विच, पिठ विच, सारे वजूद विच। सुनिया है कल बेगम जैदी हसदी खेडदी मर गई। उसनू दिल की कोई बीमारी नहीं सी, मेरे दिल विच तां डोबू पैंदे ने, मैनू क्यों कुछ नहीं हुंदा। उस दे सराने कुछ कागज़ पाए सन। तू लिखदी रही है, की लिखिया है, मैं पुछया। दो दिन दी इसे तरह पई रही हाँ, पई पई नू सुफने आउंदे ने, उलझियां उलझियां झाड़ियां जिहियां, ते फिर ये आपे ही चित्र बन जांदे ने। सुफनियां विच जबान घट हुंदी है, चित्र बहुते। मैं इन्हां चित्रां नू इकट्ठे कर लैनी आ। उड़दियां होईयां तितलियां नू जिवें कोई कुड़ी फड़ के झोले विच पा लवे, ते फिर उन्हां दे रंग बिरंगे खंभां नू अपनी किताब विच सूई नाल सी लवे। कई वार मैनू अपनियां कवितावां ये मरियां होईयां तितलियां लगदियां हन। किन्ना मुश्किल है जींदे जागदे ख्याल नू करना, मैनू तां ये जुल्म जिहा लगदा है। तू बीमारी दी हालत विच लिखती रही है, एक नज़म लिखी है। मैं तां इस तरह कदी भी ना लिख सकां। मुसीबत विच मैं नहीं लिख सकदा, ना बहुते सुख विच। मैं उदों लिखदा हाँ जदों पैसे दी तोट होवे, जां किसे नू उडीक रहा होवां। उडीक विच तू किवें लिख सकदा है? उडीक विच एक वार मैं कुड़ी नू उडीक रहा सां। उस 6 बजे आउणा सी, 8 बजे आई, 2 घंटे मैं कहानी लिखता रहा। उस बारे नहीं, एक निहंग सिंह बारे। तू चंगी बीमार होनी है, कहानियां लिखदी है। पर कोई इसलिए थोड़ा ही बीमार हुंदा है कि इस विच्चों कविता कढ़ लवे। जिंदगी विच तकलीफ ते बीमारी उंज ही बथेरी है, इसनू घेर के परचा के अपने कोल लिआउण दी लोड़ नहीं। मैं कागज़ चुक ले। यह कविता किस बारे लिखी है? नवें साल बारे। नवां साल मुबारक होवे उसनू, नवां साल। किस नू? उसे नू। मैं उस दीआं अखां वल तकिया, उन्हां विच इक ठंडा छल्ला भड़किया। तू उस बारे हुण वी सोचदी है? हाँ, पता नहीं क्यों। हालांकि मैं समझदी हाँ कि हुण उस नाल मेरा कोई रिश्ता नहीं रहा, पर मेरियां नसां विच वगदे खून विच उसदा साह है। पता नहीं किस तरह जहर वांग मेरे लहू विच घुल गया है। उस नाल मैनू हुण कोई लगाओ नहीं, कोई प्यार नहीं, सगों नफरत है, जां शायद नफरत भी नहीं। फिर किहो जिहा जज्बा है, एक बेवस जिहा कौड़ा जज्बा, जिवें अद पक्का अंब तोड़ के खा लिया होवे, ते फिर उस अंब दी डोडी दा कसैला जिहा रस मूँह विच रह जावे। कुछ अजीब जिहा स्वाद है जीभ उत्ते। तू उसनू इतना याद क्यों करदी है? उका नहीं, मैनू वो याद नहीं आउंदा। मैं सोचदी हाँ चंगा होया जो ये चैप्टर मेरी जिंदगी विच्चों मुक्का। जद भी मैं तेनू मिलदा हाँ तू उसी दियां गल्लां करदी है। जे तेनू कोई लगाओ नहीं तो क्यों उसनू याद करदी है?
तेरी नवी कहानी मलाह दा फेरा उसे बारे है, ये नज़म भी शायद उसे बारे होवे। हाँ, मैं फसादां बारे भी लिखिया है, ते उस लाहौर बारे भी जो मैथों तरुंडिया गया, ते नफरत बारे, ते गरीबी बारे, ते सदरां बारे जिन्हां दी संगी कुट्टी गई। मैं फसाद, नफरत, गरीबी नूं प्यार नहीं करदी, फिर भी इन्हां बारे लिखती हाँ। ये आके उस मैनू कविता सुनाई। इसका नाँ की रख्या, मैं पुछया। वह सोचन लगी, साल मुबारक, यह सिरलेख ठीक होवेगा, इस विच जो गल मैं आखना चाहती हाँ आ जाती है। तू माजी दे सपाटे हुए झोले नूं क्यों लाह नहीं सुटदी? मैं इसनूं लाह किवें सुट्टा? मैं खुद एक पाटिया होया झोला हाँ। वह फिर चुप हो गई ते कुछ सोचन लगी। छत वल तकदी रही, रता ठहर के बोली, मैं सोचा तो सुतंत्र होना चाहती हाँ। ना चंगी सोच, ना माड़ी सोच, मेरिया सोचा आज़ाद नहीं। एक टहनी नाल मेरिया सोचा दे पैर बजे हुए ने। तू आज़ाद है किथे? नहीं बलवंत, तू आज़ाद है। मैं उस पंछी वाग हाँ जो खुले आकाश विच उड़ रहा है। थक के कदे मेरे वर्गा आजाद पंछी धरती उत्ते ही आ डिगदा है। लोग आखदे हन है मर गया, हुणे तां इह हस रहा सी। मैनू इस निथावें आजाद पंछी का भी पता है। जिंदगी विच कितनिया मजबूरियां हन, कई बारी इंज लगता है कि इन्हां मजबूरियां की धरती पाड़ के ही ज्वालामुखी की लाट निकल सकती है। बहुती कविता इस तरह सीने विच्चों निकली है। अमृता जो कविता अज लिख रही है, वह सुंदर है, डूंगी है, दिल टुंबवी है। अमृता की कविता सोहनी है, अमृता आप भी सोहनी है।